ਲੁਧਿਆਣਾ ਕਸਬਾ ਬਾਗਾ ਪ੍ਰਾਣਾ ਤੋਂ ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਪਿੰਡ ਮਾਲਾ ਕਲਾਂ ਅਤੇ ਪਿੰਡ ਰੋਡੇ ਵਿਖੇ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਭੇਜੀ ਗਈ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਯਾਤਰਾ ਦਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਯਾਤਰਾ ਦੌਰਾਨ ਹੋਏ ਭਰਵੇਂ ਇਕੱਠ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦਿਆਂ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੀਤ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਤੇ ਸਾਬਕਾ ਵਿਧਾਇਕ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਕਾਂਗੜ, ਸੂਬਾ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਅਤੇ ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸਕੱਤਰ ਕਮਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਨੇ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੀ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਨੇਤਾ ਹੈ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚਲਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਹਨ ਉਹ ਪੂਰੇ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਏ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਅਕਾਲੀ ਭਾਜਪਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਲੋਕ ਮਾਰੂ ਨੀਤੀਆਂ ਤੋਂ ਲੋਕ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਨ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਸਹੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸਰਦਾਰ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਰਾੜ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਕਿ ਕਾਰਕ ਜਰਨੈਲ ਨੇ ਆਪਣੇ, ਸੂਬੇਦਾਰ ਗੁਰਬਚਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਮੈਂ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਮਾਂ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਣ ਤੋਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰਾਂਗਾ। ਜੋਤੀ ਪ੍ਰੀਤਮ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਕਾਲੀ ਦਾਸਮ ਪਿਤਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਬਖਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਨਾਰਾ ਕਰੋ ਬੁਲੰਦ, ਵੱਖ ਨੂੰ ਕਰੋ ਪਵਿੱਤਰ, ਜੱਜ ਕੇ ਬੁਲਾਓ ਫਤਿਹ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਨਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਹੈ। ਦੋ ਕੁ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਨੀਆਂ ਕਿ ਜੋ 2017 ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਉਡੀਕ ਰਹੇ ਹੋ। ਇਹ ਪਿਆਰ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣੇ ਆਗੂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ, ਆਪਣੇ ਲੀਡਰ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਂਗ ਵਿਚਰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਪਿਆਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਉਸ ਆਗੂ ਪ੍ਰਤੀ, ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰਤੀ, ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਬੁਰੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਰਿਹਾ, ਜੇ ਬਚਾ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬਚਾ ਸਕਦਾ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਗਰੀਬ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਨੂੰ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਤੇ ਵਪਾਰੀ ਵਰਗ ਨੂੰ ਜੇ ਸਹੀ ਰਸਤੇ ਤੇ ਲਿਆ ਸਕਦਾ, ਜੇ ਸਾਡੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਪੈਰਾਂ ਸਿਰ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਚ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਦੋ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰਾਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਵੱਡੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਬੇਨਤੀ ਇਹ ਕਰਦਾ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਕਰ ਲਓ, ਆਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸੀ ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਈ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ, ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਇਸ ਪਿੰਡ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਗਏ ਆ ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ, ਇੰਨੇ ਜਾਣੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ, ਪਰ ਵਰਕਰ ਇੰਨੇ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਲੋਕ ਇੰਨੇ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਸਰਕਾਰੀ ਅਮਲਾ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਆ ਕੇ ਕੁਰਸੀਆਂ ਤੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਆਪ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਰੌਲਾ ਰੱਪਾ ਪਾ ਕੇ ਝੂਠ ਬੋਲ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਚਲੇ ਗਏ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਗਰਾਂਟਾਂ ਵੰਡਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲਾਰੇ ਲਾਉਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਇਹ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਪ੍ਰਤੀ, ਸਰਦਾਰ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਪ੍ਰਤੀ ਪਿਆਰ ਆ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕਿ ਓਨੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਇਹ ਵਰਕਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਬਣਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ 'ਚ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਆ, ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਈ ਆ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਲੜਾਈ ਲੜ ਕੇ ਅਮਨਦੀਪ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਫਸਲ ਨਹੀਂ ਵੇਚਦੀ ਚਲੋ ਸੜਕ ਦੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ, ਉਹਨੇ ਬੋਲ ਕੇ ਗਏ ਸਾਡੇ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਾਂਗੜ, ਵਾਈਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ, ਸਾਬਕਾ MLA ਸਟੇਜ ਦੇ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਰਜਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਰਾੜ, ਪੰਜੀ ਸਿੰਘ ਨੰਗੋ, ਸਰ ਗੁਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਗੀਤਾ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਜਗਸੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਾਲਕੇ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ, ਸੂਬੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰੋਡੇ, ਜੋ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਤੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਬੈਰ ਮੁੰਡੇ ਰੋਡੇ ਸਭਾ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵਰਕਰ ਬੈਠੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਇੱਡਾ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਕੀਤਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਲੀਡਰਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਇੱਡਾ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣੇ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਲੈਂਦਾ। ਮੈਂ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿਸ ਨਗਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਵੀ ਬਾਹਰ ਸਾਰੇ ਲੀਡਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦਾ ਨਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਆਦਮੀ ਸਾਰੇ ਹੋਏ, ਨਗਰ ਵੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਸਾਰਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਟੈਕਸ ਨੂੰ ਹੱਥ ਕੀਤੀ ਸ਼ਾਨ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜੀ,
किसान जरनैल सिंह पंचायत का भरा छोटा है सरपंच है हरजीत सिंह हरजीत बड़ा शरीफ आदमी है। तो मैं जो जेल सेगा जो अकालिया ने फड़ाया 87-88 च तो मैं इन्ना खुश हूँ अतवाद के समय से एक अतवादी उन्होंने मारू फिरता तो मैं हरजीत ने गोले मारिया एक हरजीत सिंह एक राम सिंह सेगा थोड़े इतने रोडिया ने मैं पप्पे का प्यो राम सिंह पप्पा वाला मुंडा पप्पा साढ़ा भतीजा मेरा खड़ा इधर राम सिंह प्यो कहना चलिया गया तो बिकाले पाया मैंने उन्होंने तो काम बचाया से मैंने उन्होंने तो मैं गोली भुगत सच्ची गल हो गया कभी शायद मैं अतवादी है जेल फौज मारी लेंगे हो ये नगर मैं समझना बहुत इतिहासक नगर है संत जरनैल सिंह पंचायत नगर है बाबा दीन दसों ने बहुत सेवा की पंथ की तो मैं थोड़ा सारे का बहुत बहुत धन्यवाद है इसकी कृपा रखियो कि पास बहुत घट गई मेरी सुखराज जी इसकी रखे बड़े घटी जिम्मे हम मेहनत की बंदे कट्ठे कर इन्नी मेहनत करती आप फते चक जाएंगे मेरिया सत्कार जो माता भैन सारू बड़े अदब के सत्कार फतेह करते बुलाओ फतेह वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। अच असी नगर के जो महाराजा कैप्टन अमरिंदर सिंह ने पिछले दिनी फैसला किया पंजाब के अंदर नौ जो मैंबर पार्लीमेंट के हल्के ने उन्होंने वक्र वक्र लीडर ला के अपना सुनेहा महाराजा कैप्टन अमरिंदर सिंह का निर्देश असी तुहाडे कोल लैके हाजिर हुए हैं। जो हम तुम बराड़ साहब जो चाह पी जा पी लैन दो सो अज असी सारे जाने महाराजा कैप्टन अमरिंदर सिंह का सुनेहा थोड़े को लेके हाजिर हुए। आप भी पता है पंजाब के अंदर जो विधानसभा इलेक्शन बहुत नेड़े आ चुकिया ने। अज असी अपनी जिनी क संगत आप इतने बैठी है घर च बैठे हैं गरीब परिवार तो लैके जिमीदार छोटा दुकानदार व्यापारी वर्ग जिन्हें भी आप दो चार गल्लां करते हैं और अज का जो पंजाब का माहौल है वो एक दुखा भरी कहानी के चल पाया। अज पंजाब के अंदर 10 साल हो गए श्रोमणी अकाली दल से बीजेपी की सरकार में असी लेखा जोखा करना होंगे सरकार का सीनियर लीडरशिप का आप पिंड च भी विचार करते हैं कोई चंगा पिंड च बंदा हो पुछे भी आप तुलना करते हैं बारे चंगा कहा जाता है कोई माड़ा हो प्रति माड़ा कहा जाता है। अज मैं थानू बेनती करनी चाहना है जो अगे समय 3 महीनों का बाकी रह गया जो वोटा पैनिया है तुसीं बह के अपने परिवार के दोस्तों मित्रों के चंगे माड़े की पछाण करनी है लीडर की। पंजाब के दो पार्टियां ने राजभाग किया श्रोमणी अकाली दल ने और कांग्रेस पार्टी ने हुण असी एक पासे प्रकाश सिंह बादल का राजभाग एक पासे महाराजा कैप्टन अमरिंदर सिंह का उहदा लेखा जोखा करके फिर 2017 दियां जो तुसी वोट पाउणे है चंगे माड़े का अंतर कढ के फिर समुची संगत ने फैसला करना है। अज मैं
भरे मन दुख में कहना पैंदा है। 2007 दी इलेक्शन की गल याद करो, इन्हां सत्थां दे विच जिले मोगे दे विच प्रकाश सिंह बादल ने बड़ियां रैलियां करके अपना जन्मदिन मना के केक कट के तुहाडे नाल वादा करके गया सी, बहुत बड़ियां गल्लां करके गए सी स्टेजां तों, जिहनूं चोण मैनोफेस्टी कहिंदे सी। एक किताब छपती हुंदी है, अज असीं भी छापी जांदे हां, सारियां पार्टियां इलेक्शनां वेले उह छाप दिंदियां ते जनता नूं बंड दिंदियां सी आह कम करांगे। 2007 विच मैं शुरू करदा साडे नौजवान बच्चों के भविष्य बारे, इन्हां बारे प्रकाश सिंह बादल ने बहुत लंबियां बाहां कर करके उच्ची हेक ला के वादा किया सी मसूमा ना, की कहा सी कि मेरे बच्चों श्रोमणी अकाली दल नूं ताकत देवो। जदों श्रोमणी अकाली दल नूं ताकत दित्ती, तुसीं बेरोजगार है, साडी नौकरियां दा प्रबंध मैं करूंगा, जिन्ना चिर नौकरी नहीं मिलेगी उन्ना चिर सारे बच्चों नूं 1000 रुपया महीना घरे बेरोजगारी भत्ता भेजा करूंगा। अज ये बच्चे पुछ सकते हैं, जिहड़ा भी इत्थों दा अकाली लीडर तुहाडियां वोटां लैण आया उहनूं कहो श्रीमान जी 2007 दीआं इलैक्शनां च प्रकाश सिंह बादल ने मोदी अनाउंस किया सी साडे पैसे, 5 साल भरावो पहला लंघे ते 5 साल आ लंघे, 1 महीना देना सी 1000 रुपया, साल का 12000 रुपया बनता, गुणा कर लो 5 साल 60000 रुपया बनता, तो 10 साल का एक बच्चे का 1,20,000 रुपया बकाया खड़ा। अज पुछो उन्होंने केड़िया बैंक ने साडा जमा करा दिता 1,20,000 रुपया, किहड़े चेक कट दिते, सानू समझ नहीं आउंदी। ये नौजवान जिहड़े साडा फ्यूचर है, आने वाले फुल ने साडे जिन्हां ने खिड़ना, इन्हां नूं गुमराह कर करके इन्हां तों वोटां लैंदे जुट लैपटॉप दूंगा मैं, अज किहदे हत्थां च लैपटॉप मिलदे हैं, झूठ मार के गुमराह करके साडी भोली भाली जनता तों वोटां लैंदे ने। निबड़िया की बिल्कुल कुछ नहीं दिता, असी ये राज पा गए। इको गल लेके आऊंगा, मैं तुहाडा किसानां दा मसीह है, कांग्रेस पार्टी दुश्मन पार्टी है जट्टां दी, पंजाब दी दुश्मन जमात है, जे श्रोमणी अकाली दल नूं शक्ति दोगे तो बचोगे, जे मैनूं ताकत ना दित्ती श्रोमणी अकाली दल नूं ताकत ना दित्ती सोडा पानी हरियाणे च चलिया जाऊगा, मैं बचाऊंगा तुहाडा पानी। इहदी ओह गल सी जिवें इक खेडा पाउण वाला पिंड दे विच आ जांदा, आपदी डुगडुगी बजाउंदा, लोग इकट्ठे हो जाते हैं, खेडा पाउंदा, खेडा पा के जिन्ने लोग खड़े होंदे आ उहनां कोले जांदा सारा, कोले कोई 5 रुपये दिंदा, कोई 10 रुपये दिंदा, कोई 50 रुपये दिंदा, खेडा पा के चलिया जाता, जाके रोडे वाले अड्डे ते गिणदा, फिर सोचता भी समान इन्ना इकट्ठा हो गया, घर का खर्चा इन्ना, ये 6 महीने का राशन पानी आप मिल गया। उस तरह प्रकाश सिंह बादल 5 साल बाद सानू पंजाब के भगते मसले इन्हां सत्थां दे विच ते बड़ी बड़िया रैलियां च करके जाता हुंदा, फैसला नहीं किया, 50 साल इस तरह ही वोटा ले जाता रहा, असी उहदी भोली भाली शकल नूं परमात्मा कुदरत ने कुर्ते पजामे बनी उहदे चेहरे बनी वेख के सच मन जांदे भी वाकई साडा हमदर्द है। असी लाइना बन के वोटा पा दिंदे हां, जदों कुर्सी मिल जांदी है खेडा खत्म हो जांदा, साडे भगते मसले ठंडे वस्ते च पा के 5 साल कुंभ की नींद तो साडा खून चूसण ते हो जाता है।
पांच बारी मुख्यमंत्री बने तुहाडे याद है। अज मैं गल सुनाउणी चाहुंदा तुहानूं जिहदा मैं गोए अज मैं पावन ते पवित्र धरती ते खड़ा है। जिहड़ी मेरी हल बीती उस काम दे नाल है। मैं 2002 दे विच आजाद उम्मीदवार तौर ते रामपुरे तों खड़ा होया सी। मैनूं उस काल पुरख वाहिगुरू ने कृपा कीती, रामपुरा फूल दी संगत ने मैनूं प्यार दिता। मैं उस हल्के का सेवादार बनिया, चौकीदार बनिया। तो जो 2002 दे विच मुख्यमंत्री कैप्टन मनिंदर सिंह बने, पंजाब के कोने तो कितों पुछ लो तुसीं रोटियां लिया दस दिओ। 2002 च जदों वोटां मंगण आया सी कैप्टन अमरिंदर सिंह, कितें कहा सी उन्हें सोडा मैं पानी बचाऊंगा, मैं सोडा फैसला करके दूंगा। ये किसी ने वादा नहीं करके गया, कितें थां ते नहीं सी बोलिया, पर परमात्मा ने चंगा लिखिया उहदे हत्थों सी। सच्ची नीत का मालिक है, दिल च पाप नहीं। यही पंजाब दे पानिया की खातर अज आप जिथे आप सारे भैन भरा बैठे हैं, साढ़े नौजवान वीर मूर्त आ गए। जो पानी की गल आती सा जिड़िया पिछले 26 तरीक तो सारी जी एक्सप्रेस यात्रा शुरू हुई है, इन्ना पॉजिटिव रिस्पॉन्स है। लोगों को बड़ी खुशी है भी कांग्रेस पार्टी साढ़िया सत्तां दे विच साढ़े पिंडों पिंड आ के साढ़े लोकल लीडर ते जिहड़े सीनियर लीडरशिप है पंजाब की वो आ के खुल के विचार करती है। पिछले समय के जो 12 की इलैक्शन लूज की है, एक बड़ी सामने गल आई सी प्रचार नहीं किया गया। अज लोग पंजाब का वोटर है जिहड़ा कांग्रेस नाल जुड़िया होया है, तो जो पासे भी इन्हों लोकमरू नीतियां तो वो जो पिंडा जाने खुश होंगे, हौसले च फड़दा, इन्हों का सताया हुआ लोग बहुत आके प्यार दिंदा, बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ रहा है। कांग्रेस आप हर मीटिंग के उत्ते आप पानी के मुद्दे नशे के मुद्दे लैके चलते हैं, पंजाब के इंडस्ट्री खत्म होती जा रही है। इंडस्ट्री खत्म की गई है, देखो जो ये दसा सालों से श्रोमणी अकाली दल बीजेपी का राज भाग रहा है, इन्होंने गलत पॉलिसिया कारण बिल्कुल ठीक है। तुम सच गया इंडस्ट्री है कितने रही नहीं। हम जो सा आने वाला समा 2017 कांग्रेस पार्टी जो सब तो पहल असी इंडस्ट्री मतलब दे के उन्होंने ऐसी पॉलिसी देके उस सहूलत हिसाब न बिजली का रेट घट करके होर जो भी सहूलत बनेंगे, सब तो पहले असी पंजाब मुड़ बहाल इंडस्ट्री को करें। कांग्रेस साहब बात की जाए तो कोई भी पार्टी है बात करती है किसानों की, दलितों की, लेकिन जो छोटे दुकानदार व्यापारी है उनकी बात कोई भी नहीं करता। नहीं देखो अज जरा कांग्रेस पार्टी के मुद्दे से जो भी अच्छ चोन मैनोफेस्ट है उस बिल्कुल राय चल रही है। छोटे दुकानदार की है ये जो सा चोन मैनोफेस्ट वो असी ये छोटे दुकानदार छोटे व्यापारी का बच्चे बिल्कुल मीटिंगा छोटे व्यापारियों असी शहर जा रहे हैं, मनप्रीत भट्ठल जी मैं असी छोटे दुकानदार अड मीटिंग लेते हैं, बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट उन्होंने हाई लैवल उन्होंने अड मीटिंग है। ये जो सा चोन मैनोफेस्ट फाइनल हो रिलीज करा तुम देखो भी छोटे दुकानदार छोटे व्यापारियों से की कुछ सभी पार्टी जो है पानी की बात करते हैं कि किसानों को मोटरों के कनेक्शन देंगे। पंजाब का पानी का लेवल तो वैसे ही बहुत डेंजर जोन पे है, अगर मोगा की बात की जाए मोगा डेंजर जोन पे है, तो फिर भी आप बात करते हैं कि 200 कनेक्शन एक एक गाँव में मोटर के दिए जाएंगे, तो फिर वो जमीनी पानी को बचाने के लिए देखो जेडे पिछली बार अपना आज भी तुम कह जो ओपिनियन मसला है फैसला से उसके द्वारा गौर की जाए। जिहड़ा पानी असी नहरी पानी असी वधा के जिहड़ा पिछला साडा बकाया खड़ा है, असी कुछ एरिया असी पानी की जरूरत है फसल लई, कुछ असी जिमीदार नूं असी नहरी पानी दे के भी सहूलत वध दे के असी उस नाल कवर किया जाऊंगा। कांग्रेस साहब पिछली वारी कांग्रेस की हार का एक वड्डा कारण पीपीपी नूं मन्निया गया सीगा, इस वारी आम आदमी पार्टी मुकाबले च के हो जीआं संभावनावां मंनदे? देखो बिल्कुल जिहड़ी पिछली वार नुकसान होण दे नाल सारी लीडरशिप के भी कांग्रेस पार्टी सारे वर्गों में इस गल डर है, पर हम डे बाय डे जिहड़ा असीं अज फील्ड च आए हैं सानूं बहुत असीं कॉन्फिडेंस नाल कह सकते हैं भी जो आप पार्टी का पहला कोई चेहरा आया पार्लीमेंट च आया वो नंगा हो गया, उन्होंने टिकटां दे विच उन्होंने नौजवान लड़कियां दा शोषण करने सोच उन्हां दी माड़ी कारगुजारी दिल्ली दे विच उस उन्होंने वोटर साडा पंजाब दा सुलझा होया पिछे हट गया और पिछला नुकसान किया ऐतकी नहीं दरवाना चाहता वो मन में दर्द है उस नुकसान करके अज जो साड़िया सुहाव बनना चाह रही हैं वो बहुत बड़े कारण इकट्ठ हो रहे हैं, इस करके सू पॉजिटिव नजर आता भी उन्होंने हम कोई इतने धार नहीं रहा। कांग्रेस का मुख्य मुकाबला किए होगा आप ना अकाली दल? सर अकाली दल।
ਬਾਗਾ ਪ੍ਰਣਾ ਤੋਂ ਸੰਦੀਪ ਦੀਪੀ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਜਗਸੇਵਕ ਵੈਬ ਟੀਵੀ।